और ये 7500 की अब सी लेवल है। तो ये रैली बहुत खूबसूरत है और यहाँ का वेदर बहुत चार्मिंग और बहुत रोमांटिक है। ये पहचानी जाती है फॉरेस्ट के लिए, क्लाउडी वेदर के लिए और रेन के लिए। और ये रैली आधा साल से बर्फ से ढकी रहती है और एक बहुत बड़ा ग्लेशियर जमा होता है जिसको ओशू ग्लेशियर कहते हैं और वो ग्लेशियर को पूरा रास्ता बंद करता है। अब आज इस रैली में बहुत कुछ ऐसा है जो आपको दिखाने के लिए है। मैं दशहरा नहीं करूँ कि मैं मर्जी किसी जोर लाले का दशहरा नहीं, क्योंकि मैंने दिखाना है। ये वैली अनडिस्कवर्ड है, बहुत कुछ नया डिस्कवर करने को है। तो आज इस वैली में दिखाऊंगा बहुत कुछ जो आपको करेगा अट्रैक्ट। तो बताने की जरूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी फॉलोइंग कॉल मसल आना हो रहा है। ये पिक्चर पॉज पॉइंट है, यानी यहाँ से आप अच्छी फोटो क्लिक कर सकते हैं। वो जरूरत भी तो है, ऑब्वियसली दोनों साइड के जो पहाड़ है यहाँ फ्लो हो जाते हैं और वादी जाबरों को नहरा हो जाती है, तो पानी का फ्लो भी है, हवा भी अच्छी चलती है और यू नेवर नो कभी बादल आते हैं तो कभी सूरज चमकता है, कभी बारिश भी हो जाती है। तो इसलिए ये जो मटलतान है ये बड़ी इंपॉर्टेंट जगह है। 45 रोड नहीं है, आपको 11 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा कालाम से और जीप के थ्रू ही आना पॉसिबल है। और चूंकि ये पॉइंट है पिक्चर पॉइंट, तो हो नहीं सकता सिंह दिख सेल्फी ना हो जाए। क्रोधा मैं अपनी सेल्फी ले लवा
ਹਾਂਜੀ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਹੁਣ ਮੂਡ ਬਣ ਗਿਆ ਦੱਸਣ ਦਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਾਡਰਨ ਲੇਕ ਕੀ ਤਰਫ ਆਗੇ ਬੜ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਲੇਕਿਨ ਖੂਬਸੂਰਤ ਵੈਲੀ ਹੈ, ਬੀਚ ਮੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਮੁਝੇ ਰੁਕਣਾ ਪੜ ਰਹਾ ਹੈ, ਔਰ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਰੁਕਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਇਸ ਵਕਤ ਖੜਾ ਹੂੰ ਇੱਕ ਖੇਤ ਮੇ ਜਹਾਂ ਆਲੂ ਕੀ ਫਸਲ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਔਰ ਕਹੀਂ ਸ਼ਲਜਮ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ ਆਪਕੋ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਪਹਾੜ ਬਹੁਤ ਕਰੀਬ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਔਰ ਸਲੋਪ ਪੇ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਘਰ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਔਰ ਘਰੋਂ ਕੀ ਚਿੱਤੋਂ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਲਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਘਰ ਜੋ ਹੈ ਟਿਪਿਕਲੀ ਰਿਫਲੈਕਟ ਕਰਤੇ ਹੈ ਉਨ ਇਲਾਕੇ ਮੇ ਜਹਾਂ ਬਰਫਬਾਰੀ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਤੀਸਰੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਾਤ ਇਹ ਕਿ ਨੀਚੇ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਪਾਣੀ ਬਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਫਰੈਸ਼ ਏਅਰ ਹੈ, ਟੋਟਲ ਫਰੈਸ਼ ਏਅਰ। ਔਰ ਸੜਕ ਇਤਨੀ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਟਲ ਰੋਡ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਕੀ ਅਟ੍ਰੈਕਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਐਂਡ ਆਈ ਕਾਂਟ ਇਵਨ ਮਿਸ ਇਟ। ਸੋ ਮੈਂ ਬੜ ਰਹਾ ਹੂੰ ਆਗੇ ਮਾਡਰਨ ਲੇਕ ਕੀ ਤਰਫ, ਬੀਚ ਮੇ ਔਰ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਆਏਗੀ, ਸਟਾਪ ਤੋ ਬਨਤਾ ਹੈ ਨਾ ਬਸ। ये अफकार से है उनकी तबाही, रखते नहीं वो फिक्र तदब्बुर का, वो फिक्र अगर काम तो आजादी अफकार, इंसान को हैवान बनाने का। ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਡਰਨ ਲੇਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਰਸਤੇ ਚ ਇੰਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਪਾਣੀ ਬਹੁਤ ਉੱਪਰੋਂ ਗਿਰ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਜਿਤਨਾ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਗਿਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੁਝੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਇਸ ਵਕਤ ਬੂੰਦੇ ਮੇਰੇ ਸ਼ਰਟ ਪੇ ਟਕਰਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕੋਟ ਪੇ ਗਿਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸਕਾ ਫੀਲ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੋ ਕਿਤੇ ਹਾਈਟ ਸੇ ਪਾਣੀ ਗਿਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਥੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਹੀ ਸੇ ਦਿਖਾ ਦੂੰ, ਵਰਨਾ ਇਰਾਦਾ ਤੋ ਤਾਂ ਕਰੀਬ ਜਾਣੇ ਕਾ, ਤੇ ਸ਼ਾਵਰ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਪਾਣੀ ਬਹੁਤ ਠੰਡਾ ਹੈ, ਠੰਡ ਵੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਗੇ ਜਰਨੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਸੋ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਦੇਖ ਲਓ ਚਲਦੇ ਆਗੇ। ਮਾਡਰਨ ਲੇਕ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸਫ਼ਰ ਥਾ, ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੇ ਕਾਟਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਸੇ ਚਲ ਕੇ ਆਨਾ ਪੜਾ, 35 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਮੈਨੇ ਕਵਰ ਕੀ ਇੱਕ ਆਰਾਮ ਸੇ, ਔਰ ਆਪਕੋ ਵੀ ਇਤਨਾ ਹੀ ਟਾਈਮ ਲਗੇਗਾ, ਔਰ ਇਤਨਾ ਹੀ ਡਿਸਟੈਂਸ ਆਪਕੇ ਲਿਏ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ 9400 ਫੀਟ ਅਬਵ ਸੀ ਲੈਵਲ ਹੈ, ਔਰ ਇਟਸ ਨੋਟ ਲਾਈਕ ਅਦਰ ਟਿਪੀਕਲ ਲੇਕ, ਸੋ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆਪਕੋ ਪਾਣੀ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਕੁਛ ਟੁਕੜਾ ਵੀ ਮਿਲੇਗਾ, ਇਸਕੇ ਉਪਰ ਗ੍ਰੀਨਰੀ ਵੀ ਹੈ, ਕੁਛ ਕੈਂਪਸ ਵੀ ਲਗੇ ਯਹਾਂ ਪੇ, ਲੋਕ ਸ਼ਾਇਦ ਰਾਤ ਵੀ ਯਹਾਂ ਗੁਜ਼ਾਰਤੇ ਹੈ ਜਬ ਠੰਡ ਥੋੜੀ ਕਮ ਹੋ, ਔਰ ਪਿੱਛੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਾ ਛੋਟਾ ਸਾ ਜੰਗਲ ਵੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਇਸ ਲੇਕ ਕੇ ਅੰਦਰ ਬੋਟਿੰਗ ਵੀ ਹੈ, ਹਾਰਸ ਰਾਈਡਿੰਗ ਵੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਬ ਲੋਕ ਆਤੇ ਹੈ ਤੋ ਐਵੇਂ ਯਹਾਂ ਪੂਰਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰਦੇ, ਯਹਾਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ ਇੰਟਰਟੇਨ ਹੋਣੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਯਹਾਂ ਪੇ ਲੋਕ ਸ਼ਾਇਦ ਰੱਖੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਆਪਕੋ ਸ਼ਾਇਦ ਵੀ ਮਿਲੇਗਾ, ਕੁਛ ਲੋਕ ਫਿਸ਼ਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਲੋਕ ਹੈ ਜੋ ਟਰਾਊਟ ਫਿਸ਼ ਕੋ ਯਹਾਂ ਸੇ ਪਕੜਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਵੀ ਹੋਤੇ ਹੋਂਗੇ, ਔਰ ਕੁਛ ਲੋਕ ਖਾਤੇ ਵੀ ਹੋਂਗੇ, ਸੀਜ਼ਨ
सीजन में भी बहुत रश यहाँ होता है, और सबसे खास बात यह है इस जगह की कि ये लेक के साथ साथ एक काइंड ऑफ पिकनिक पॉइंट है। यहाँ पे आपको अपनी एक्टिविटीज करने का भी मौका मिलेगा, जमीन का टुकड़ा खाली, आप आए अपनी स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज भी कर सकते हैं। बट मुझे दीजिए थोड़ा सा ब्रेक, लेट मी एंजॉय दिस प्लेस एंड यू ऑल्सो एंजॉय। इन रोड पे गाड़ी तो मैं नहीं चला सका, पर मैं कह चलो जी गाड़ी नहीं चला सके, थोड़ा सा बोर्ड चला के देख रहे थे। देखो बोर्ड मैच चला रहा हूँ, यकीन नहीं करते बोर्ड मैच चला रहा हूँ। आ देखो बोर्ड मैच चला रहा हूँ, बोर्ड मैच चला रहा हूँ, चल बोर्ड मैच चला रहा हूँ। देखो ये तो कुछ नहीं कर रहे, देखो ये बैठे बोर्ड भी चल रही है। शख्स यानी सनाउला साहब के घर में मौजूद है, एक्चुअली मैं जब ऊपर जा रहा था वर्णन लेक की तरफ, उनसे मुलाकात के लिए उन्होंने इनवाइट किया खाने पे, और मैं खाने के लिए आ गया तो मुझे बहुत ट्रेडिशनल चीजों से वेलकम किया गया, विच आई लव। और द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज ये जो मकई की रोटी है, हमने पंजाब में देखी, बहुत छोटी गोल टिक्की की तरह होती है, बहुत बड़ी है। उसके अलावा ट्रेडिशनल डिशेज हैं, कुछ जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ के लोगों के लिए जो फ्रूट है वो और खाने की चीजें वो कहाँ से आती है और किस तरह की चीजें इनकी डेली यूजेज का हिस्सा है। ये जो मकई है ये बाहर से लाते हैं क्या करते हैं? सर्दियाँ हमारे अब भी जमीन में चाहिए, हम ये एक सीजन में बेचते हैं तो हमारे उधर चक्की है पानी वाली, अच्छा उसमें लाकर बस आटा करके फिर घर में लाकर खाते हैं, मतलब अपने खेतों से भी अपनी खेतों से। और इसके अलावा और कौन सी फसलें? आलू होते हैं, ये खीरे होते हैं, शलगम होते हैं, ऐसे दूसरा कोई मिर्च भी बोलते हैं, वो मिर्च की बड़ा बड़ा नहीं वो होते हैं, हाँ ऐसे बोलते हैं। और फ्रूट होते हैं? फ्रूट कौन से? फ्रूट ये खुबानियाँ होती हैं, और ये आलू बुखारा होते हैं, और ये अंगूर होते हैं, अखरोट होते हैं, ये जंगली बादाम होती हैं, ये चीजें होती हैं। तो जब छह महीने यहाँ बर्फ होती है तो फिर कैसे गुजारा करते हैं? बस ये हमारा जमीन इधर है, हम इधर पैदा हुए, हमारा बाप दादा यहाँ के हैं, अपने गुजारे चलाते हैं हम। थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग अस, लेट मी ट्राई सम ट्रेडिशनल फूड, ये मकई की रोटी और ये साग, लेट मी ट्राई दिस थिंग। जो साग है ये बिल्कुल फ्राई नहीं है और बहुत मजा दे रहा है बिकॉज इट्स टेस्टी, और ओरिजिनल इसका अंदर टेस्ट बढ़ गया इसके मसाले और मिर्चों का मसाला ट्राई टेस्ट हो तो नॉर्मली होता है, लेट मी ट्राई समथिंग मोर। और एक और चीज जो इनकी स्पेशल है वो लोकल चावल है जो यहीं उगते हैं, और लेट मी ट्राई दिस, क्या टेस्ट कैसा है और क्या डिफरेंस है बाकी चावल के साथ? टेस्ट ऑलमोस्ट सेम है, साइज मुझे डिफरेंट लग रहा है, बहुत नरम चावल है एंड आई थिंक यू पीपल आर वेरी लकी एक तरह से कि इनको जो फूड मिल रहा है वो लोकली ऑर्गेनिक फूड है, अपने इलाके में उगता है, और मकई हो, साग हो, फिर चावल हो, फिर फसलें हो, फिर बाकी चीजें इनको मिल रही है, तो आप लोग तो बड़े लकी हैं इस इलाके में, हर तरह की फसलें उग रही हैं। बस अल्लाह ताला का फल है।
वोट वैली वहाँ कहा जाता है कि रोड अच्छा नहीं है, तो जहाँ तक जा सकते हैं वहाँ तक जाएंगे। और बेल पड़ता जो इस रोड पे आना है, बिकॉज इस रोड पे मुझे बहुत ही अच्छा नजर आ रहा है। यहाँ पे जो सबसे अट्रैक्शन है मेरे लिए ये है कि वेजिटेबल्स आपको नजर आएंगे लेफ्ट राइट पे, वन ऑफ माई फेवरेट वेजिटेबल आउट से बंद गोभी मुझे नजर आ रहा है, हर तरफ लगा हुआ है खेतों में। और जहां जहां से मेरी नजर गुजर रही है लेफ्ट राइट से, आपको बड़े खूबसूरत से छोटे छोटे खेतों में आपको वेजिटेबल लगे नजर आ रहे हैं। तो बंद गोभी बहुत फ्रूट, आप सैलड भी यूज करते हो, आप खाना खाते हो, इट्स वन ऑफ आर डेली यूजेज का जो वेजिटेबल है वो आता है। और अगेन छोटी छोटी आबादियां हैं, छोटे छोटे घर हैं यहाँ पे, बीच स्पेस आ जाता है, छोटे छोटे पहाड़ के अंदर मैदान भरे हुए हैं। सो कहीं कहीं मकई लगी हुई है। सो दिस इज वी एक्चुअली बोर्ड इन बैट जो नीचे से इलाके में लोग कैसे रहते हैं, कैसे उनको फिर खाना पीना किसी के लिए बनता है। हकीकत वो सच है जिससे मकसद नजरें चुरा कर आगे बढ़ जाते हैं। लॉटरीज हैं यहाँ पे, सियासी तौर पर उसके लिए ठेका मिला था, पैसे भी वो खा गए। डायरेक्टर हैं यहाँ पर, ये उनकी हिम्मत है कि उनको उनका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो कैंसिल किया। तकरीबन 12 करोड़ रुपए इससे वसूल कर लिए, 6.5 अरब रुपए का प्रोजेक्ट है। कब तक मनसूबा पाया तकमील पहुंचने का? हमारी कोशिश ये कि बाई दी एंड ऑफ जून हम ये 80% हैंड ओवर कर जाएंगे। डेवलपमेंट पहले से तो कुछ बेहतर सूरत हाल है, अपनी जिंदगी में प्लाट मिलने की तवक्को है इधर से इंशाल्लाह। सामने वो पत्थर वहाँ से निकाल के यहाँ तक ला रहा है बंदा, 500 नहीं हम तो 2600 रुपए ले रहे हैं। 2600 रुपए सारिश दे रहा है चिकन, ये बंदा मुझे दे रहा है, ये नहीं दे रहा है। तो आपकी मलकियत तो है लेकिन वहाँ तो चोरी हो रही है, रोज तालियां निकल रही हैं। ये मुझे भी कंप्लेंट एक और बंदे ने दी है। ये कितने अरब का प्रोजेक्ट है? 7 अरब की करीब है। तो वफाकी वजीर अकरम खान दुरानी एक्शन ना लेते तो ये तो फिर कुछ भी हो सकता था, हमने तो उसको चेंज कर दिया ना। ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का इस वक्त का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है हाउसिंग में, इंशाल्लाह 2019 तक कम्प्लीट हो जाए। वफाकी हाउसिंग फाउंडेशन और पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी के अरबों रुपए के मंसूबे अनकरीब मुकम्मल होने जा रहे हैं। मैं इस वक्त आश्वरण में पहुंच चुका हूं। आश्वरण एक छोटा सा टाउन समझ ले, टूवर्ड्स जब हम आगे अखरोट वैली की तरफ बढ़ते हैं और यहां मुझे वेजिटेबल लगे हुए नजर आ रहे हैं। एक्चुअली नहर का पानी आता है तो ऑब्वियसली मुख्तलिफ सीजन में यहां वेजिटेबल उगाए जाते हैं, कुछ अपने यूज के लिए है और कुछ फिर मार्केट में बेची भी जाती है, इवन पंजाब तक, इस्लामाबाद तक, लाहौर तक इनका जो वेजिटेबल फ्रूट है जाता है। तो मैं इस खेत में पहुंच चुका हूं, यहां बंद गोभी लगे हुए हैं। क्या नाम है तुम्हारा? इमरान खान। इमरान खान, अच्छा इमरान, ये क्या गोभी उगा रहे? जी हाँ गोभी है। अच्छा, और कौन कौन सी फसल उगाते हैं? आलू होता है, मटर होता है, शलगम होता है, हर फसल का अपना अपना। और अभी इस वक्त क्या सीजन चल रहा है? इस वक्त ये गोभी और आलू का सीजन चल रहा है, बंद गोभी और आलू का। बंद गोभी और आलू का, ठीक है। कितने साल से कर रहे हो काम? ये तकरीबन 12 साल से। इस खेत से कितना निकलता होगा? इस खेत से तकरीबन 150 तोड़े निकल जाते हैं। 150 तोड़े निकलते तो बोरियों में जो है आपको नजर आ रहे हैं। मैं थोड़ा सा दूसरी तरफ जाता हूँ और आपको नजर आएंगे कि ये बंद गोभी पड़े हुए हैं। एंड लेट मी शो यू, हम सैलड में तो खाते हैं और कभी कभी हम सैलड में भी यूज करते हैं, बट आई थिंक सेकंड टाइम इन माय लाइफ कि मैं इसको खेत में लगा हुआ देख रहा हूँ। और मुझे इमेजिनेशन भी थी कि इसका बड़ा सा पौधा होगा, लेकिन ये तो बड़े छोटे से प्लांट में उगता है। एंड दैट्स हाउ दिस पीपल आर वर्किंग इन दिस एरिया। वेल, ये पूरी जो वादी है और इस बेल्ट है, ये सरखेज है, यहाँ पे आपको मुख्तलिफ तरह के फ्रूट मिलेंगे, वेजिटेबल्स मिलेंगे, नहर का पानी इनको बड़ा सपोर्ट करता है।
बहुत मीठा यार, वैसे कहते हैं ना एप्पल इन द डे कीप द डॉक्टर अवे। इलाके में जो है आना एक अच्छी बात भी है, और मुझे यहाँ पे घर यहाँ के हैं वो फैसिनेट करते हैं, क्योंकि डिफरेंट स्ट्रक्चर के होते हैं, डिफरेंट लुक के बने होते हैं। तो एक घर यहाँ बनते हुए मैंने देखा, बात करते हैं यहाँ कुछ लेबर काम कर रहे हैं, क्या हाल है खान जी? ठीक है, शुक्रिया। अच्छा, ये आपका अपना घर है या किसी के लिए बना रहे हैं? अपना घर है जी। एक दो कमरों का मकान कितने टाइम में बन जाता है? इसमें तकरीबन महीना लगता है इसमें। ये ब्लॉक बनाते ना, ब्लॉक का घर जो है जल्दी से बनते हैं। दीवारें किस चीज की होती है? छत तुमने देखे और लकड़ी की होती है? दीवारें ब्लॉक की बने होते हैं। अच्छा, यहाँ के इलाके की जो छतें हैं कुछ स्पेशल बनती है डिफरेंट इलाकों से? जाहिर बात है लुक है, मौसम के लिए। मौसम के लिए तो बहुत जबरदस्त है। और बर्फबारी भी फिर टपकता तो नहीं? नहीं नहीं टपकता, इसके ऊपर मिट्टी डालते हैं, तो इसके ये लकड़ डाल के ना उसके ऊपर फिर मिट्टी डालते हैं, इसी तरह प्लास्टिक डाल के प्लास्टिक के ऊपर मिट्टी डालते हैं। और वैसे आप अपना काम क्या करते हैं? काम तो इधर दुकान है मेरा। अच्छा, तो घर खुद बना रहे हैं? खुद बना रहे हैं। वाह, क्या बात है जी। देखिए, ये बड़े मजे के पॉइंट ये है कि यहाँ पे लोग लेबर हायर नहीं करते, खुद ही काम करते हैं। और ये छत जो है लकड़ी की बन रही है, और जब महीने महीने में कम्प्लीट हो जाएगी छत? महीने में कम्प्लीट हो जाएगी। अच्छा, तो थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच जी। तो महीने में ये लोग अपना घर कम्प्लीट कर लेते हैं, छोटा सा जो दो ढाई कमरों का घर होता है। और सबसे खूबसूरत बात की लेबर नहीं, खुद काम करते हैं, लकड़ियों का छत बन रहा है। एंड थैंक यू वेरी मच।
अखरोट वैली से बाहर निकल के इन घरों को देखें, खेतों को देख के अजीब सा ही एहसास होता है। ये लोग कमर्शियल दुनिया से बहुत दूर हैं, मीलों दूर हैं शहरों से, जिंदगी बहुत सिंपल भी है, बहुत सख्त भी है। खेतों में काम करते हैं, जानवरों पर डिपेंडेंसी है और मौसम से लड़ते हैं आधा साल, तो जिंदगी बहुत डिफरेंट है इनकी। और कभी कभी हमें भी इस तरह की जिंदगी को एंजॉय करना चाहिए। और जहां तक मैंने इनको देखा है, करीब से देखा है, खुश है जिंदगी में, पुरसकून है, छोटी छोटी खुशियां तलाश करते हैं। जमीन से अच्छी फसल हो गई तो चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है, जानवर अच्छे पल जाए तो दिल खिल उठता है इनका, और शायद यही इनकी जिंदगी है। वेल दैट वॉज अ वेरी वेरी साउंड एक्सपीरियंस फॉर मी, यू नो आई कांट टेल यू के कितना डिफरेंट मैंने इसको पाया और कितना मैंने इसे लर्न किया और कितना यूनिक मुझे यहाँ से सीखने को मिला है। वेल द जर्नी इज ऑल अबाउट जर्नी, सफर चलता रहेगा, रुकने का नाम तो नहीं है। कुछ सांस यहाँ लूंगा और फिर मिलूंगा किसी और मकाम से, किसी और जगह से आपके साथ। तो अपने होस्ट रणजीत सिंह को भी इजाजत, टेक केयर एंड हर दिल बोले पाकिस्तान। Yeah.